वेलकम दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आपके पास Realme P1 5G मोबाइल है तो उसमें आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो किस तरीके से अपने मोबाइल में रिंगटोन चेंज कर पाओगे। तो चलो इस तो वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रिंगटोन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा वाइब्रेशन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके फ़ोन में रिंगटोन दिख रहे हैं। तो जो रिंगटोन आपको पसंद है इस पर इस तरीके से क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर जो रिंगटोन चेंज हो जाएगी।